इसको इधर बांध देंगे ना। लिया फोटो लिया भाई, क्या फेसबुक पे डाल दो। तेजा कम है। ये पीछे वाले जहाज का ये हिक कर दिया इधर? नहीं जी साहब, ये चालू किया वाला चल रहा है अभी, चैन ऊपर ले रहे। लास्ट में जो है वो गिरना, लास्ट में जो वाइट मारा है ना, वो गिरेगा तो मालूम पड़ेगा कितना सेकंड है। लास्ट का देखना हो तो बिगिनिंग वो एक कैन गया ना ऊपर, वाइट गिरेगा तो मालूम पड़ेगा कितना वाइट है। 11 सेकंड वो नहीं देख रहा हूँ इधर तो देख, कैंटर साइकिल को दोनों तरफ से इधर 2 पेंट मारा, उधर का भी ऐसे ही मार दिया। दो मारा, इसमें एक मारा है। ये कौन है इधर? नीचे से बिगिनिंग है, वो टूटा हुआ है ना। नीचे वाला है, पहले वाला है ना, एक 2 अंदर है। 3 है, 4 है। 4 5 6 7 Report, fire 1 Fire 1 and fire 2, गाड़ी लेके आया होता तो बैठा वो अलग बात है। पहले तुम्हें अटैक में आता था ना, तो शिप को लॉन्ग साइड रहता था ना ऐसा, तो वहाँ से शिप को लगती स्टेप था, वो भी साला स्टेप उतरने के लिए साला जैसा Fire 1 and fire 2, pilot on the left, coming from 45 runway. Okay, okay, please. Fire, Fort.